हेलो मिस्टर अभय, प्लीज़ पिक अप द कॉल। अभय जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। जल्दी से अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए अभय जी। आपके चाहने वाला का कॉल आया है अभय जी। आप किस काम में व्यस्त हैं अभय जी? जल्दी से फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। अभय जी, देख लीजिए कि कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं। कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए अभय जी। हेलो मिस्टर अभय, प्लीज़ पिक अप द कॉल। प्लीज़ पिक अप द कॉल अभय जी।